सर सीन स्टार्ट करें? ओके स्टार्ट करते हैं। रोलिंग एक्शन। सर आप ऐसे नहीं जा सकते अंदर। हटना यार। तुम वाकई मेरे से मोहब्बत करते हो ना? मुझे धोखा तो नहीं दोगे? मैं अपनी जान दे दूंगा लेकिन तुम्हें धोखा नहीं दूंगा। तुम्हें खुद से ज्यादा चाहा है मैंने। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ छोड़ सकता हूँ, बस तुम्हें नहीं छोड़ सकता। ओ हीरो, क्या बे? क्या स्की चल रही है यहाँ पे? मैडम क्या? ये क्या हो रहा है भाई? सर ये लड़का सुन ही नहीं रहा। मैंने इसको बाहर भी रोकने की कोशिश की मगर ये मुझसे बदतमीजी करके अंदर चला आया। शानी तुम यहाँ क्या कर रहे हो? सवाल ये नहीं कि मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, तुम यहाँ कैसे पहुंची? हाँ? और ये क्या इश्क मौशका चल रहा है यहाँ पे मेरी पीठ पीछे? जाहिल इंसान, मैं स्क्रिप्ट के डायलॉग बोल रही अच्छा मैं तो पागल हूँ, मुझे तो पता ही नहीं है ना। कौन है ये भाई? नहीं मैं बताता हूँ तुझे कौन हूँ मैं। हाँ, रुक जा। बहुत दूर का रिश्तेदार। ए, दूर का रिश्तेदार नहीं हूँ मैं, मंगेतर हूँ इसका, समझे? बताया सबको। अरे आप जो कोई भी हैं प्लीज यहां से बाहर चले जाएं और आप काम स्टार्ट करें प्लीज। बैचअप। शानी तुम अभी और इसी वक्त यहाँ से चले जाओ। तुम चलो मेरे साथ। चलो सीन स्टार्ट करते हैं। ओए, सीन स्टार्ट करते हैं। तुझे चुप चुप, तुझे समझ नहीं आ रही? ये क्या बदतमीजी है भाई? मंगेतर है वो मेरी, मैं उसको चुप कर, मैं बात कर रहा हूँ उससे, तू चुप करके खड़ा रहेगा, समझा? समझा? दफा हो जाओ यहाँ से।